कंपेयर करने के लिए हमारे पास है ये गाइस, इसकी जो कीमत है वो है पूरे 1,00,000 रुपए। इसे मैंने स्विट्जरलैंड से मंगाया है। इसे उड़ाने का बहुत शौक है और इस लेवल पे आने के बाद जो चीजें हैं, जो खिलौने हैं, वो भी आपके लेवल के ही होने चाहिए। तो हमारे पास है ये 1,00,000 रुपए का हेलीकॉप्टर। जी हाँ गाइस, अब ये जो चीज आप देख रहे हो ये 1,00,000 रुपए की, ठीक है। तो बॉक्स के अंदर हमारे पास है ये चार्जर है। वाह, ये है ना चीज। तो गाइस ये है FW200 ड्राइविंग का, और आप देख सकते हैं कि ये सच में, और इसके अंदर मैकेनिज्म जो है बहुत ही प्यारा। जरा देखो इसकी खूबसूरती, देखो बहुत ही ज्यादा प्यारा है। भी काफी ज्यादा लाइट वेट है लेकिन एरोडायनेमिक है। तो इसके अंदर जो वेट है वो है 417, यानी कि लगभग 400 ग्राम। दुनिया सो जाती है, आफ्टर पार्टी हो जाती है, आफ्टर पार्टी के भी आफ्टर जो चले ये वो बाकी है। सारी दुनिया सो जाती है, आफ्टर पार्टी हो जाती है, आफ्टर